हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका मेरे इस चैनल दीपक सिंह ब्लॉग पे। चलिए आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले एक कीबोर्ड है, ठीक है। इसको अनबॉक्स करने वाले फ्लिपकार्ट से मैंने कीबोर्ड परचेज किया है। करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो देखिए यहाँ पे फ्लिपकार्ट का टेप यहाँ पे चिपकाया गया है। करते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे बहुत अच्छा से पैकिंग किया गया है। इसका पैकिंग तो एकदम धांसू है। सेफ्टी का बहुत अच्छा से ख्याल रखा गया है, क्योंकि फ्लिपकार्ट कंपनी सेफ्टी का बहुत अच्छा ख्याल रखती है। देख सकते हैं, वाह, मेरा ये पर्ची है। चलिए कर देता हूँ मैं इसको साइड। देख सकते हैं ये प्रोडक्ट। अब करते हैं इसको भी अनबॉक्स। यहाँ पे एक पर्ची दिया गया है फ्लिपकार्ट की तरफ से। अगर बाई चांस हमको ये प्रोडक्ट ख़राब मिल गया या ये काम का नहीं है तो हम इसको कर सकते हैं रिटर्न, ठीक है। इस पर्ची के थ्रू हम इसको रिप्लेस या रिटर्न कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, यहाँ पे मेरा ये प्रोडक्ट है कीबोर्ड, जो कि बहुत ही अच्छा है। देख सकते हैं वायरलेस कीबोर्ड है ये। इसमें बिना वायर के जो कनेक्ट होता है वो है, ठीक है। देख सकते हैं पीछे से ऐसा लुक है इसका, आगे से इसका लुक देख सकते हैं, बहुत अच्छा लुक है इसका। अब देखते हैं ये इसमें क्या दिया गया है। इसमें है एक वायरलेस माउस। ये देख सकते हैं वायरलेस माउस है। इसके अंदर लगती है बैटरी, छोटी वाली जो बैटरी लगती है वो। देख सकते हैं यहाँ जो बैटरी है, छोटी वाली बैटरी लगती है वो है, इसमें दिया गया है, ठीक है। बस इतना ही प्रोडक्ट दिया गया है। देख सकते हैं बहुत अच्छा प्रोडक्ट है मेरे तरफ से, तो ये बहुत अच्छा है। चलिए, ये हो गया क्वांटम कंपनी का एक कीबोर्ड है, ठीक है। देख सकते हैं ये क्वांटम कंपनी का कीबोर्ड है। करते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो इसकी प्राइस जो हो गई 850 रुपये, 850 रुपये इसकी प्राइस है। देख सकते हैं दोनों बहुत ही कम प्राइस में दोनों ऑसम प्रोडक्ट दिया गया है, ठीक है। एक मेरे तरफ से बहुत ऑसम प्रोडक्ट है। 850 रुपये कुछ खास नहीं होता है, लेकिन एक कंप्यूटर के लिए बहुत सेफ्टी का ये काम करेगा। चूँकि वायर वाला जो रहता है कभी खिंचा जाता है, कभी इधर उधर हो जाता है, लेकिन ये जो है आपको वायरलेस थ्रू कनेक्ट हो जाएगा। और ये बहुत अच्छा ऑसम ये कीबोर्ड है। तो चलिए आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कैसा ये प्रोडक्ट लगा। मेरे को तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट लग रहा है। आप बता सकते हैं कि आपको ये प्रोडक्ट कैसा लगा, ठीक है। 850 रुपये में ये प्रोडक्ट दिया जा रहा है, तो आप बता सकते हैं 850 रुपये में ये बढ़िया है या नहीं बढ़िया। मेरे तरफ से ये प्रोडक्ट बेस्ट है, ठीक है। तो चलिए, आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।